What did you do? I boiled eggs. What did you do? First, you put in the water. Yeah, cold water. Why? So that it doesn't become hot, very hot. I see. But you know what happens when you put the egg in the cold water? The shell, you can easily remove it. That is why you have to put it in the cold water. And I'm sure it's going to be yummy to our tummy. But what? Everything that will be hot. Oh, yeah. If you touch that, it will be hot. You're right. Yeah? Yeah. Thank you, Baba, for making this delicious noodles for us. Mama, if you touch that, it will be cold. I like cold noodles. Yeah. Fish noodles will get. Fish noodles? No. Then? Now next time, I'm Hannah, you cook. You? You. Me? Yeah. But I will not cook. I will hold it, then I will cook. Why? Because I will hold the handle, then I will cook. You know to cook? But I handle it, so I cannot cook. You know to cook? No, I don't know how to cook. Oh dear. You don't know to cook egg? I know how to cook eggs. How you cook egg? I'm washing it will be burnt. Oh, and then? And then I'll know. Oh guy, this guy is making noise. What you will do, Hannah? I'll eat very fast, then I will. I said how you will cook, not eat. I will not eat. Okay, say how you will make biryani. Make biryani very easy. Very easy? Yeah. How? It's very hard. I put the egg on top. I put noodles. Uh-huh. Yeah, are you talking about noodles or egg? Noodles or biryani? Biryani and egg and noodles and everything I'll cook. All together, everything? Yeah, nice. Together. I'll put one plate. This is our noodles with egg and date pickle. I like my noodles. Yeah, nice. I like mine and mama's noodles. तो यहाँ पे चल रहा है मेक ओवर करने का बंदोबस्त, लेकिन बहुत सारी चीज़ें मेरे पास ऐसी हैं ना घर के अंदर जो कि मैं अभी यूज़ नहीं कर रही हूँ, बिकॉज वी वर यूजिंग दिस इन आर प्रीवियस हाउस. तो यहाँ पर लगा कर देख रहे हैं कि इस वॉल पर क्या क्या जाएगा, बट देन आई रियलाइज कि मुझे कुछ और पीसीस चाहिए. तो मैंने सोचा कि घर में मेरे पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि मैं पहले वाले घर में यूज़ करती थी, लेकिन इस वाले घर में वो वाली चीज़ें नहीं जा रही थी. और यहाँ पे वही चल रहा है, अभी एक ड्रिलिंग चल रही है विच माई हस्बैंड इज डूइंग विद द फिश. सो मामा, व्हाट आर यू मेकिंग टुडे? Friends, I already made breakfast there. So this is Hannah's breakfast and this is Mama's jumbled up breakfast. Not yet ready. And my juice. This is Hannah's juice, this is Mama's tea. And this is the tuna. Hannah. Yay! But full bread. Hannah was quarter bread, sliced quarters, so yeah. Quarter is gone. Quarter's gone. So this is the full bread. And this is my pineapple juice, like Hannah's pineapple juice. Hannah, go and bring your breakfast. Okay. So you put this and that. Okay. And this. Yeah, Super yum. I love this, Mama. Yummy yum. तो ब्रेकफास्ट करने के बाद जो काम मैंने अधूरा छोड़ा था उसको लेके बैठ गई. एज आई सेड, मेरे पास बहुत सारे पीसेस ऐसे हैं जो कि मैं पहले वाले घर में यूज़ करती थी, और उसमें से ये वाला एक कैनवस है जिस पर है स्कूटर और वो है पिंक कलर का. एंड मुझे ये कैनवस को यूज़ करना था, लेकिन पिंक वाला स्कूटर के साथ नहीं यूज़ करना था. आई वॉन्टेड टू डू समथिंग एल्स.
तो मेरा घर का थीम है ना वो गोल्डन ब्लैक ब्राउन इस तरह का है, तो आई वांटेड टू गिव दिस कैनवास अ न्यू लुक। तो मैंने वही सोचा कि इसको कुछ और करते हैं एंड आई डोंट वांटेड टू वेस्ट दिस। तो मैंने लिया ग्लू, मुझे पता नहीं था मैं क्या करने वाली हूँ, लेकिन आई मोर और लेस हैड एन आइडिया कि कैसे क्या करना है। तो पहले तो मैंने स्टार्ट किया था सोच के कि मैं डायरेक्टली इस पर कलर लगाऊंगी विच इज़ ब्लैक कलर, बट देन मैंने रियलाइज़ किया कि मुझे प्लेन वाला नहीं चाहिए, मुझे सम काइंड ऑफ थोड़ा सा एक वो टेक्सचर होता है ना वो वाला टेक्सचर चाहिए था, क्रैप टेक्सचर चाहिए था। तो इसीलिए मैंने टिश्यू पेपर को ग्लू की मदद से इस कैनवस पर स्टिक किया ताकि मुझे वो क्रैपी लुक मिले, लाइक अनइवन जैसे लुक मिले। तो मैंने यहाँ पे टिश्यू पेपर को पूरा कैनवस पर ऐसे स्टिक कर दिया है एंड अभी मैं क्या कर रही हूँ, अपने ब्लैक एक्रिलिक पेंट से फुल कैनवस को कलर कर रही हूँ ताकि मुझे वो ब्लैक कलर मिले। तो मैंने यहाँ पे फुल कर लिया है, तो इसके बीच में भी मेरा कलर जो है एक्रिलिक कलर जो है ख़त्म हो गया था, तो मैं जाके लुलु से लेके आई एंड मुझे इस पर गोल्ड चाहिए था। तो मैंने मुझे मेरे दिमाग में कुछ आ नहीं रहा था, तो मैं जब डाइनिंग टेबल पर गई तो मैंने देखा कि ये मैट वहाँ पर था एंड इट वॉज एक्स्ट्रा मैट, तो टेबल मैट है ये और एक गोल्डन कलर का था। तो इस ग्लू की मदद से, ऑल पर्पस ग्लू की मदद से मैंने उसको स्टिक कर दिया। तो मैं कभी एक व्लॉग में दिखाऊंगी। तो कल जो वॉल पीस बनाते बनाते इतना टाइम हो गया कि आई कुड नॉट शूट एनीथिंग एनी मोर। तो ये है नेक्स्ट मॉर्निंग, यहाँ पे बन रहा है डोसा आज, और ये वाला पाउडर राइस पाउडर होता है, इसके अंदर योगर्ट एंड वाटर मिक्स करके थोड़े टाइम रख के फिर डोसा बनाना होता है। तो आज था वो दिन एंड लंच में हम लोग जाने वाले थे बाहर, और बाहर हम लोग आए हैं राजू भाई। आई वॉन्टेड टू ट्राई दिस रेस्टोरेंट फ्रॉम लॉन्ग टाइम बट मुझे नहीं मिल रहा था, बट फाइनली वी वेंट टू दिस प्लेस। खाने में अगर आप पूछेंगे तो यस इट्स नॉट हैविंग सो मच, लाइक आई कैन से आई विल डाई टू ईट फॉर, बट यस प्राइस बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था बिकॉज दिस इज इन अ इट इज़ लोकेटेड इन अ यू नो वेरी गुड प्लेस डेफिनेटली। तो इट्स इन द वाटर सिटी में है ये शायद, हाँ वही है। और मोस्टली ओवर हियर मुझे उनका सर्विंग स्टाइल बहुत अच्छा लगा, यू कैन सी यू नो फ्रेंच फ्राइज आर सर्व्ड ऑन द साइकिल और इस तरह के। हम लोगों ने यहाँ पे बिरयानी एज यूजल, माई सन लाइक्स बिरयानी, सो डेफिनेटली जहाँ पर भी हम लोग जाएंगे बिरयानी, वहाँ की बिरयानी हम लोगों को टेस्ट करनी होती है। लेकिन वी ऑर्डर ऑल्सो चाट ओवर देयर एंड इसको आई डोंट रिमेम्बर, आई थिंक समथिंग लेबर वड़ा पाव, आई डोंट नो वॉट एग्जैक्टली दे हैव गिवन द नेम बट आई फॉरगॉट अबाउट इट। तो उस तरह का कुछ तो भी नाम रखा है उन्होंने, बेसिकली दिस इज अ वड़ा पाव एंड सी द सर्विंग स्टाइल द वे इट इज एंड दे आस्क वॉट एग्जैक्टली यू वॉन्ट, उसके अंदर वड़ा पाव के अंदर क्या क्या चाहिए। सो इस तरह से ना उन लोगों ने वो सेटअप किया है। तो गाय हु इज़ कमिंग टू सर्व ऑल्सो ही इज़ कमिंग इन द कंस्ट्रक्शन वाले कपड़ों के साथ, लाइक यू नो एंड वो फील के साथ यू नो यू आर ईटिंग एंड यू ऑल्सो यू कैन सी हाउ दे आर ईटिंग। एक्चुअली यू आर नॉट बीइंग सर्व्ड इन अ प्लेट, यू आर सर्व्ड इन अ काइंड ऑफ अ पेपर, तो प्रॉपर लेबर का जो होता है ना उस तरह का होता है। लेकिन आई बॉम्बे का पौड़ा पाव मैंने कभी खाया नहीं बिकॉज आई नेवर विजिटेड बॉम्बे, आई डोंट नो हाउ द टेस्ट ऑफ दैट इज, बट माई सन लव्ड इट इवन आई लाइक्ड इट। एंड ये है बिरयानी, दिस इज़ हाउ द बिरयानी वॉज सर्व, सर्विंग स्टाइल वॉज अमेजिंग। और ये है बाहर एंड बाहर उन लोगों ने ऐसे ट्रक रखा है, तो वी वर जस्ट टेकिंग सम क्लिप्स ओवर द एंड दिस इज द आउटसाइड व्यू ऑफ द रेस्टोरेंट एंड अमेजिंग है। यहाँ पर बहुत सारे वाटर एक्टिविटीज़ होते हैं जैसे स्पोर्ट्स, वाटर स्पोर्ट्स वगैरह होते हैं शाम के टाइम पर ना, बहुत अमेजिंग सा ये एटमोसफियर होता है। लेकिन हम लोग गए थे आफ्टरनून, तो यहाँ से लंच करने के बाद वी मूव आउट फ्रॉम हियर एंड थोड़ा सा ये मतलब यहाँ पर हम लोग आते हैं बट माई हस्बैंड इज़ लाइक ट्राइंग टू डांस ओवर हियर। सो यहाँ से हम लोग फिर निकल गए कहीं और, तो एक्चुअली हम लोगों को पता नहीं था नेक्स्ट कहाँ पर जाना है, प्लान नहीं किया था, जस्ट प्लान था कि हम लोग खाएं लंच करेंगे एंड देन जस्ट रोम अराउंड एंड ऑल, बट बहुत ज़्यादा गर्मी थी तो हम लोग आए यहाँ पे सिटी बीच पर। अंदर जब हम लोग गए थे हम लोगों को पता नहीं था कि व्हाट व्हाट इज़ गोइंग टू बी ओवर हियर। तो अंदर जाने के बाद हम लोगों ने देखा कि बहुत सारे एक्टिविटीज़ हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आपको जाना है ना
तो आप बेसिकली कम इन द मॉर्निंग्स, इंजॉय योर सेल्फ फुल डे, क्योंकि वहाँ पे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए एंड एवरीथिंग इज देयर. सो इट्स बेसिकली लाइक अगर हम लोग गोवा में जाएंगे तो हाउ यू हैव अ बीच शैक एंड यू नो बीच एक्टिविटीज उस तरह की है. तो यहाँ पे आपको टिकट लेना होता है एंड यू स्पेंड योर फुल डे अलॉन्ग विद योर फैमिली. सो बेसिकली लाइक दैट स्टफ ओवर हियर. तो हम लोगों ने डिसाइड किया, हम लोग आए थे अराउंड 4 o'clock एंड दिस इज सपोज टू बी गेटिंग क्लोज. तो हम लोगों ने 4 o'clock नहीं, मतलब दैट वॉज टाइम, बट देन यू नो हाफ अ डे एंड हम लोग प्रिपेयर भी नहीं होके आए थे. वी वर विदाउट, आई मीन वी वर नॉट प्रिपेयर बेसिकली. सो अगर यहाँ पे आना है बच्चों के साथ तो यू हैव टू कैरी सम एक्स्ट्रा टावल क्लोथ्स एंड ऑल ऑफ दैट. सो वहाँ से हम लोग मूव होके चले गए लूलू, बिकॉज डेफिनेटली टुडे वॉज अ हॉलीडे, सो वी हैव टू टेक किड्स टू प्ले एंड ऑल. तो आज था सैटरडे एक्चुअली. तो सैटरडे के दिन यहाँ पर फेपीलैंड में बहुत ज़्यादा लोग होते हैं. तो हम लोग उस दिन नहीं गए, हम लोग फिर घर वापस आ गए. बट देन एज यूजुअल इन अ वीक वन टाइम दिस किड्स नीड टू गो अवे, तो हम लोग नेक्स्ट डे यहाँ पर चले गए. ये वाला जो क्लिप है वो है नेक्स्ट डे का क्लिप. तो दिस इज वॉट इट इज. एंड उस दिन हैना को हेयर कट भी मिला है, सो यू कैन सी हैनाज हेयर स्टाइल. हेयर स्टाइल इज डिफरेंट. सो दिस वॉज आवर डे गाइज. आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट ब्लॉग. आई होप कि आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा. सी यू इन आर नेक्स्ट ब्लॉग. टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय.